घातक एक्स है, तो इसके ठीक पहले कितना नंबर होगा, एक्स माइनस वन होगा। यहां तक एक्स है तो इसके ठीक पहले आने वाले का नंबर क्या होगा, एक्स माइनस वन, तो वहां तक का सम माइनस वन। इसके बाद वाले तक का नंबर का सम, तो टोटल 49 में से यहां तक का सम माइनस कर दिए, बाकी फार्मूला बैठा दिया गया। सर क्वेश्चन नंबर 6 बता दीजिए। कौन सा क्वेश्चन नंबर 6? एक्सरसाइज 8.1। हाँ हाँ ठीक। नोट इट डाउन। क्वेश्चन नंबर सर 8 बता दीजिएगा, 8.1 का। इज इट कंप्लीटेड, ये लिख लिए हो? यस सर। यस सर। Now exercise 8.1 question number 6. Here it is given that if angle A and angle B are acute angles such that cos A is equals to cos B, then show that angle A is equals to angle B. एक तो सिंपल है यहाँ, if we draw a triangle, right angle at C and this is angle A and this is angle B. So here it is given that angle A is equals to angle, sorry, cos A is equals to cos B. A and B are acute angles here. Cos A is equals to cos B. It is given. So we need to show that angle A is equals to angle B. It is given and we have to show that angle A is equals to angle B. So cos A means base by hypotenuse. According to this angle, base is AC and hypotenuse is AB. According to angle B, is angle ke hisab se base kya hoga, BC, and hypotenuse will be AB. So here AB and AB will be cancelled. AC is equals to BC. AC equal to kya ho gaya? BC ho gaya. अब इफ एसी इज इक्वल्स टू बीसी, ये अगर इसके बराबर है, देयरफॉर एंगल ए विल बी इक्वल्स टू एंगल बी। रीजन विल बी व्हाट? एंगल्स अपोजिट टू इक्वल साइड्स, एंगल्स अपोजिट टू इक्वल साइड्स आर इक्वल, प्रूव्ड। Question number 8. In this question, it is given that cot A is equals to 3 cot A is equals to 4. 3 cot A is equals to 4. So cot A will be what? It will be 4 by 3. Cot is base by perpendicular. So let B is equals to 4k and P is equals to 3k. So H is equals to, we know that, root over P square plus B square. Solve it. P square means 9K square and B square means 16K square. It will become root over 25K square and it will be equals to 5K. Hypotenuse is here 5K. Now you have to check whether these both sides are equal or not. So left side, note it down. Left side is what? LH is given 1 minus tan square A by
1 plus tan square a. Tan means perpendicular by base, p by b whole square by 1 plus p by b whole square, 1 minus. Already cot a is given. See here, cot a तुम्हें मालूम है 4 by 3, तो cot का इनवर्स tan होता है, तो ये 3 by 4 हो जाएगा, या यहां से भी बैठाओगे तो 3 by 4 आएगा, तो it will be 3 by 4 whole square by 1 plus 3 by 4 whole square. Solve it. So what do you get? 1 minus 16 minus 9 by 16 plus 9, 7 by 25. Solve करो उसको, तो 7 by 25 आएगा. Right side में भी value बैठा के देखो. Cos square a minus sin square a equals to what? Cos square a minus sin square a में भी value बैठा के check करोगे, दोनों equal आ जाएगा, तो इक्वल होगा, नहीं आएगा तो नहीं आएगा. ये हो गया हमारा LHS. RHS is what? Right hand side is cos square a minus sin square a. Cos means b by h and sin means p by h. Here b is how much? 16k square. And h is 25k square minus p is 9k square by 25k square will be equals to 16k square minus 9k square by 25k square. Solve it, you get 7 by 25. So here LHS is equals to RHS. Left hand side is equals to right hand side. Now, trigonometric ratios of some specific angles. Now, trigonometric ratios of some specific angles. Our next topic is trigonometric ratios of some specific angles. What is the meaning of this? देखो यहां हम लोग पढ़ेंगे कि कुछ specific angles होते हैं, जैसे 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree and 90 degree, in which we will find the value, numerical value of trigonometric ratios. ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज का हम क्या फाइंड करेंगे? न्यूमेरिकल वैल्यू फाइंड करेंगे. यू कैन सी इन योर बुक, अपने बुक में देखो, पेज नंबर 185, दैट इज एनसीईआरटी का 185 पेज देखो, इसमें तुम्हें एक चार्ट दिया हुआ है.
उस चार्ट को याद रखना है देखने पर, तो ये चार्ट बहुत तुम्हें डिफिकल्ट लगेगा, बट हियर आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन इट कि हाउ विल यू मेमोराइज इट, इसको कैसे याद रखोगे, ये चीज यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूं। पूरे चार्ट को कुछ ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है, करना क्या है देखो, यहां पर हमने लिख दिया एंगल, कोई भी एंगल लिया जा सकता है, ये एक रिप्रेजेंट कर रहा है ओनली एंगल। पहला है 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री एंड 90 डिग्री। अब देखो यहां साइन अगर लेते हो, इफ वी आर टेकिंग साइन, रेशियो हमने क्या लिया साइन, तो साइन 0 डिग्री का वैल्यू क्या होगा, तो ये देखो हाउ मेनी दीज एंगल्स आर 1 2 3 4 5। अगर हम 0 वाले को 0 पोजीशन लेते हैं, दूसरे वाले को पोजीशन 1, तीसरे वाले को पोजीशन 2, इसको पोजीशन 3, इसको पोजीशन 4, ये पोजीशन मैं ले रहा हूं, पोजीशन ऑफ 0 इज 0, पोजीशन ऑफ 30 इज 1, इसका 2, इसका 3, इसका 4, और सबके नीचे अगर 4 का डिवाइड कर दो, एंड स्क्वायर रूट फाइंड करो, इसका सबका स्क्वायर रूट लगा दो, तो ये क्या बनेगा 0/4 विल बी 0, रूट ओवर 0 मीन्स 0, ये क्या होगा 1 का रूट 1, 4 का 2, इसको अगर कैंसिल कर दो 1 2, तो इट विल बी 1/√2, ये हो जाएगा √3/2 और ये हो जाएगा 1, मीन्स साइन का, सी हियर साइन 0 डिग्री का वैल्यू क्या होगा 0, साइन 30 डिग्री का वैल्यू क्या होगा 1/2, साइन 45 का वैल्यू 1/√2, साइन 60 का वैल्यू √3/2 एंड साइन 90 का वैल्यू 1 हो गया। ये हमें याद नहीं करना है, बस थोड़ा सा एक टेक्निक याद रखना है, और उस टेक्निक के द्वारा तुम इसको कभी अगर भूल भी गए तो यू कैन प्रिपेयर योर सेल्फ। कैसे बनाओगे सुन लो पहले, तुम बहुत ज्यादा एक्सक्यूज में करते हो यार, थोड़ा सुना भी करो। सी हियर मैं क्या कह रहा हूं कि इसको कैसे याद रखेंगे, इसका ज्योमेट्रिकली हम लोग वैल्यू फाइंड भी करेंगे यूजिंग द ज्योमेट्री, ये सारे वैल्यूज हम लोग फाइंड करेंगे, बट पहले ये समझो कि चीजें होती कैसे हैं। तो ये साइन का 0 डिग्री में क्या वैल्यू आया 0, साइन ऑफ 30 डिग्री मतलब अगर साइन 30 डिग्री है तो उसका वैल्यू 1/2 हो जाएगा, साइन 45 होगा तो 1/√2, साइन 60 होगा तो √3/2, साइन 90 होगा तो 1 होगा। ये सारे वैल्यूज बनाने का एक टेक्निक है, क्या टेक्निक है, यहाँ हमने 0 वाले को 0 पोजीशन लिखा, 30 वाले का 1, 45 का 2, 60 का 3 और 90 का 4, सबको 4 से डिवाइड कर दिया मैंने। अब यहाँ एक क्वेश्चन आता है कि क्यों 4 से डिवाइड करेंगे, तो इट इज अ ट्रिक, ये एक ट्रिक है बेटा, तो ट्रिक में कोई ये मैथमेटिक्स नहीं है, ये ट्रिक है और ये ट्रिक याद रखने के लिए केवल बनाया गया है। और सब पे रूट लगा दो, तो सब पे जब रूट लगा दिए तो ये 0/4 0 होगा, तो 0 विल कम आउट फ्रॉम स्क्वायर रूट, 1/4 का क्या निकल के आएगा 1/2, यहाँ 2/4 कैंसिल हो रहा है तो ये 1/2 हो गया, 1 तो बाहर आ जाएगा रूट से बट √2 will be there, यहाँ 3 अंडर रूट में रहेगा, 4 का 2 बाहर आएगा और ये 4 एंड 4 1 हो गया, तो ये 1 will come out from root। इतना समझ में आया कि नहीं, इसमें देखो अगर किसी को प्रॉब्लम हो तो पूछ सकते हो। किसी को अगर ये समझने में दिक्कत हुई हो तो पूछ सकते हो, क्योंकि ये पहला अगर याद हो गया तो यहाँ जो टेबल तुम्हारे बुक में दिया हुआ है ऑल will be formed by using this, सबको इसको देख के केवल बन जाएगा। एक बार बता दीजिए यहाँ पे करना क्या है, मैंने क्या बताया ध्यान से देखो कि कुछ स्पेसिफिक एंगल है। देखो अब ये भी एक दिमाग में बात आएगी कि सर साइन 5 डिग्री का, 10 डिग्री का, 30 का वैल्यू आपने 0, 30, 45, 60, 90 का लिया है, इसमें 10, 5, 11, 12, 13 आ जाएगा तो क्या होगा, तो उसका वैल्यू की जरूरत नहीं है,
इन्हीं वैल्यूज की जरूरत है, किसकी किसकी, 0, 30, 45, 60, 90। तो पहले हम क्या कर रहे हैं, इसका पोजीशन लिए 0, इसका पोजीशन 1, इसका 2, इसका 3, इसका 4, सबको 4 से डिवाइड किए और सब पे रूट लगा दिए। बस रूट से बाहर जो आया बाहर आ गया, जो अंदर रह गया अंदर रह गया। ये 0/4 जीरो होता है, जीरो हो गया। 1/4 होगा तो 1/2 हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया, तो 1 बाहर आ गया, 2 बाहर नहीं आएगा, रूट में रह गया। ये 3 है, रूट में रहेगा, नीचे 4 का 2 आ गया, या 4 and 4 विल बी कैंसिल, वैल्यू हो गया 1। इतना आ गया समझ में सर? अब देखो ये साइन का बन गया, साइन का बन गया। कॉस के लिए क्या करेंगे सर? कॉस के लिए केवल इसको उल्टा कर देना है। देखो 5 है, 90 वाला यहाँ आ गया, तो 0 उसके जगह चला जाएगा। ठीक, 90 का वैल्यू साइन में जो 90 में था कॉस के 0 में आ गया, और साइन का 0 में था वो कॉस के 90 में चला गया। 60 आ जाएगा 30 में, और 30 चला जाएगा 60 में, और ये बीच में है तो ये 1/√2। ये देखो थोड़ा सा यहाँ, बन गया कॉस का, समझ में आया? ये साइन के बाद कॉस समझ में आ गया, क्या करना है? Yes, कैसे sir. याद करना है? यस सर। अब देखो साइन और कॉस तुम्हें मालूम हो गया, साइन और कॉस मालूम हो गया, अब हमें टैन निकालना है। देखो कल जो रेशियो पढ़ा था हम लोगों ने, उसमें साइन ए इक्वल्स टू क्या होता है? साइन इज द रेशियो ऑफ व्हिच टू साइड्स? Perpendicular अगर tan यहां लिखे हुए हो, tan इज द रेशियो ऑफ परपेंडिकुलर एंड बेस, यही होता है ना? Yes, sir. तो tan के हम numerator को और denominator को अगर h से डिवाइड कर देते हैं, किसी भी नंबर फ्रैक्शन को या किसी भी रेशियो को हम सेम नंबर से डिवाइड कर सकते हैं, तो ये बेस बाय परपेंडिकुलर है, बोथ आर डिवाइडेड बाय एच, तो यहाँ पी बाय एच, यहाँ बी बाय एच हो गया। तो पी बाय एच मीन्स साइन ए एंड बी बाय एच मीन्स कॉस ए, यानी कि टेन ए इक्वल टू क्या लिखा जा सकता है? टेन ए इज इक्वल टू साइन ए अपॉन कॉस ए। आया समझ में? tan a can be written sin a upon cos a। तो यहां से देखो जब tan है और sin a upon cos a होता है, तो 0/1 वैल्यू क्या होगा? 0 को 1 से डिवाइड करो, क्या होगा? 0। 1/2 को √3/2 से डिवाइड करो, तो 2 and 2 will be cancelled, क्या बचेगा? 1/√3। 3/√3 दोनों को एक दूसरे से डिवाइड करोगे, क्या आएगा? टू कैंसिल, तो क्या आ जाएगा? √3/1 √3 एंड व्हेन 1 इज डिवाइडेड बाय 0, कोई भी नंबर अगर 0 से डिवाइड करते हो तो कोई नंबर नहीं आता, इसको कहते हैं अनडिफाइंड इंफिनिटी। क्या बोलते हैं? अनडिफाइंड, अनडिफाइंड या इनफाइनाइट, इनफाइनाइट इन्फिनिटी आएगा। व्हेन एनी नंबर इज डिवाइडेड बाय 0 द आंसर विल बी अनडिफाइंड। तो ये तीन मालूम हो गया, ये तीन का रेशियो तुम्हें मालूम हो गया ना कैसे बन रहा है? अब थोड़ा सा अपनी बुक में मिलाओ। हाँ जी बोलो। हेलो, इसमें किसी को प्रॉब्लम है? एनीबॉडी हैज एनी प्रॉब्लम हियर? अब आते हैं, देखो साइन का इनवर्स रेशियो क्या होता है? कॉसेक। द इनवर्स रेशियो ऑफ साइन इज कॉसेक। मतलब अगर यहां लास्ट में थोड़ा हम लोग लिखें, साइन का इनवर्स रेशियो क्या लिख सकते हो? कॉसेक। तो कोसाइन 0 में 0 है, तो कॉसेक 0 में क्या होगा?
जीरो का इनवर्स इंफिनिटी हो जाएगा। देखो जीरो मीन्स जीरो बाई वन और वन बाई जीरो मीन्स क्या हो जाएगा इन्फाइनाइट। कॉसेक 30 में ये वैल्यू उल्टा हो जाएगा 2 होगा। कॉसेक 45 में ये जो वैल्यू है ये इनवर्स हो जाएगा 1 बाय रूट 2 है तो रूट 2 होगा और कॉसेक 60 विल बिकम 2 बाय रूट 3 एंड कॉसेक 90 विल बिकम 1। देखो अगर साइन तुम्हें याद है तो उसका बस उल्टा दिमाग में रख लेना है तो उसका क्या बन जाएगा कॉसेक का बन जाएगा। सिमिलरली कॉस का इनवर्स क्या होता है, व्हाट इज द इनवर्स ऑफ कॉस? हेलो सेक होता है तो सेक का भी निकाल सकते हो ना, सेक जीरो इसका इनवर्स कर देंगे, सेक 30 इसका इनवर्स। इनवर्स ऑफ टेन इज, टेन का इनवर्स क्या होगा कॉट होगा तो इसका इनवर्स कर देंगे, इसका उल्टा कर लेंगे तो याद हो जाएगा। टेन में भी एक, देखो टेन में भी एक चीज यहाँ पे थोड़ा सा सिमिलर है, टेन 30 का वैल्यू जो 1 बाई रूट 3 है टेन 60 में इसका इनवर्स है। टेन 30 इज 1 बाई रूट 3 बट टेन 60 इज अंडर रूट 3, इसका इनवर्स है। सो नोट इट डाउन, इसको नोट करो और फिर ये चार्ट से ये देखो मैंने साइन कॉस टेन कॉसेक का लिख रखा है, तुम अपने आगे कॉपी में सेक और टेन का भी चार्ट कंप्लीट कर लोगे ओके, और इसको थोड़ा रिमेमोराइज करोगे या टेक्निक से याद रखो, जैसे भी याद रखो। ये अब चार्ट पूरा प्रिपेयर करने की कोशिश नहीं करना है, बस इसको दिमाग में याद कर लेना है कि जैसे ही पूछा जाए कि व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ सेक 30 तो तुम्हारे दिमाग में फटाफट आना चाहिए कि सेक 30 मीन्स 2 बाई रूट 3। ये नहीं कि अब चार्ट याद करेंगे, मतलब धीरे धीरे फिर इसको इम्प्लीमेंट करेंगे हम लोग क्वेश्चन में तो आसानी से समझ में आएगा, आसानी से याद हो जाएगा। नोट इट डाउन। हो गया जी, इज इट कंप्लीटेड? ये चार्ट बना लिए हो? यस सर। यस सर, इट इज ऑलरेडी गिवन इन योर बुक, आपके बुक में भी है। यस यस सर। और वहां से यहाँ केवल ये टेक्निक समझना है कि हाउ विल यू मेमोराइज इट, इसको कैसे दिमाग में रखोगे। अब इसमें क्वेश्चन से आते हैं, ये जितने भी वैल्यूज हैं ऑल वैल्यूज वी विल कैलकुलेट बाय यूजिंग द ज्योमेट्री, ज्योमेट्री से सबका कैलकुलेशन भी किया जाएगा। क्वेश्चन कैसे सॉल्व करोगे, देखो पहला क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं यहाँ ऑफ योर एक्सरसाइज। साइन 60 कॉस 30, सी हियर, साइन 60 डिग्री कॉस 30 डिग्री प्लस कॉस 60 डिग्री
साइन 30 डिग्री। ये हमारा पहला क्वेश्चन है। तो बस चार्ट को देखो और वैल्यू बैठा दो। साइन 60 मीन्स अंडर रूट 3/2 एंड कॉस 30 मीन्स अंडर रूट 3/2। कॉस 60 इज 1/2 एंड साइन 30 इज 1/2। जो चार्ट बना था उसमें देखो इनका ये वैल्यूज है, बस वैल्यू बैठा लिए। √3 विल बी 3, 2 × 4 प्लस हियर 1/4, टेक एलसीएम हियर 4, 3 + 1 इज इक्वल टू 4/4 विल बी इक्वल टू 1। ये कट के कितना हो गया 1, दिस विल बी आंसर। ये देख लो समझ में आ गया। अगर मान लो कहीं पे दिया हुआ है साइन स्क्वायर 60 डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर 60 डिग्री, व्हाट बी इट्स वैल्यू, तो इसका वैल्यू भी क्या करना है। जब स्क्वायर दिया हुआ है तो साइन 60 का वैल्यू बैठाओ और उसका होल स्क्वायर कर लो, कॉस 60 का वैल्यू बैठाओ और उसका होल स्क्वायर कर लो, तो यू गेट 3/4 प्लस 1/4 एलसीएम 4, 3 + 1 इज इक्वल टू 4/4, इट विल बी ऑल्सो 1। ये भी, ये मैं अपने से एक्स्ट्रा एक क्वेश्चन लिखा था कि अगर किसी का पावर है, किसी भी ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज का पावर दिया हुआ है एंड इफ पावर इज 2, 3, 4 जो भी है वैल्यू बैठा और उतना पावर बैठा दो। अंडरस्टूड, समझ में आ गया, ये नोटेड डाउन। फिर इसमें क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनको सॉल्व करना है। देख लो, और किसी को इसमें प्रॉब्लम है, ये समझ में आ गया ना, हाउ विल यू अप्लाई दिस टेबल टू सॉल्व द क्वेश्चंस। टेबल का कैसे एप्लीकेशन होगा, समझ में आ गया सबको? यस सर। यस सर। तो ट्राई, इसमें क्वेश्चंस ट्राई करने हैं, ट्राई योर सेल्फ। इन क्वेश्चंस को खुद से थोड़ा करोगे, बस वैल्यू बैठाना है, आंसर पाना है। किसी किसी क्वेश्चन में जो डेनोमिनेटर में इरेशनल नंबर आएगा तो उसको रेशनलाइज करेंगे हम लोग, क्या करेंगे उसको रेशनलाइज करेंगे। ठीक है, बहुत सिंपल है ये। पहला एक्सरसाइज भी आसान था, दूसरा एक्सरसाइज भी आसान है, बट रिमेम्बर वन थिंग, यू हैव टू कीप ऑल द फार्मूलाज इन योर माइंड। फार्मूला जितने भी बताए गए हैं उनको ऑलवेज तुमको अपने दिमाग में रखना होगा। तो ये बहुत ही आसान चीज है और फार्मूला को भी रट्टा नहीं लगाना है। यू हैव नॉट टू जस्ट इसको लर्न नहीं करना है, क्या करना है, जस्ट टेक्निक सीखना है। अप्लाई द टेक्निक, ऑटोमेटिकली you can solve the questions and you can keep the formulas for long time in your mind. Aur kisi ko koi problem hai? Hello, awaaz aa rahi hai na sabko? No sir. Yes sir. Yes sir. Theek, to aaj hum logon ka time up khatam ho raha hai. I am going to end this meeting. Milte hain fir kal. Okay, thanks, sir.